फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ मैकेनिकल कीबोर्ड और मेम्ब्रेन कीबोर्ड के बारे में कि क्या होता है मैकेनिकल कीबोर्ड, क्या होता है मेम्ब्रेन कीबोर्ड, और साथ ही हम जानेंगे कि मैकेनिकल कीबोर्ड और मेम्ब्रेन कीबोर्ड में क्या डिफरेंस होता है, अंतर होता है, और कौन सा कीबोर्ड ज़्यादा अच्छा और बेटर एक्सपीरियंस हमें देता है, कौन से कीबोर्ड को यूज़ करना चाहिए। तो ये सब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ कोमल सिंह और आप देख रहे हैं टेक कैप्सूल। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जानते हैं क्या होता है मेम्ब्रेन कीबोर्ड। तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड में रबड़ की लेयर होती है, सीट होती है जो बिछी होती है। मेम्ब्रेन कीबोर्ड का पूरा सरफेस रबड़ का होता है। उन्हीं रबड़ के लेयर के ऊपर कीज़ यानी बटन्स होते हैं कीबोर्ड के, और जब उन कीज़ को प्रेस किया जाता है तो रबड़ के लेयर के ऊपर फोर्स पड़ता है, और जब रबड़ का लेयर सर्किट को टच करता है तो सर्किट इन्फॉर्मेशन पास करता है सीपीयू को, और फिर सीपीयू आउटपुट शो करता है स्क्रीन पर। इसके बाद अगर मैकेनिकल कीबोर्ड की बात करें तो मैकेनिकल कीबोर्ड में हर कीज़ के लिए इंडिविजुअल स्विचेस होते हैं। मैकेनिकल कीबोर्ड में रबड़ की लेयर नहीं होती है मेम्ब्रेन कीबोर्ड के जैसे। इसके अंदर मैकेनिज़्म होता है जो वर्क करता है, और जब मैकेनिकल कीबोर्ड के कीज़ को प्रेस किया जाता है तो इसके अंदर जो मैकेनिज़्म होता है वो आपस में टकराता है, और फिर जाकर के जो सर्किट होता है वो इन्फॉर्मेशन सेंड करता है सीपीयू को, और फिर सीपीयू आउटपुट शो करता है स्क्रीन पर। तो अब जानते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, क्या अंतर होता है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, मेम्ब्रेन कीबोर्ड में रबड़ की लेयर होती है, लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड में ये लेयर नहीं होती है। इसके अंदर मैकेनिज़्म होता है जो वर्क करता है। इसके बाद मेम्ब्रेन कीबोर्ड में रबड़ की लेयर होने की वजह से कीज़ को हार्ड प्रेस करना होता है ताकि रबड़ की लेयर सर्किट को टच कर पाए और सर्किट को पता चले कि कौन से की को प्रेस किया गया है। लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड में अगर आप जेंटली भी कीज़ को प्रेस करते हो तो यहाँ पर वो सही से काम करता है। इसके बाद फ्रेंड्स, मैकेनिकल कीबोर्ड में जब कीज़ को प्रेस किया जाता है तो यहाँ पर साउंड आता है, लेकिन मेम्ब्रेन कीबोर्ड में किसी भी तरह का साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है जब कीज़ को प्रेस किया जाता है। मेम्ब्रेन कीबोर्ड में सॉफ्ट लैंडिंग होती है जिसकी वजह से वो नॉइजी नहीं होता है। मेम्ब्रेन कीबोर्ड में जब कीज़ को प्रेस किया जाता है तो काफ़ी सॉफ्ट फील होता है क्योंकि उसके अंदर रबड़ की सीट होती है। लेकिन फ्रेंड्स, मेम्ब्रेन कीबोर्ड में कई बार कीज़ को प्रेस करते समय काफ़ी दिक्कत आती है। कुछ कीज़ कई बार बहुत टाइट होते हैं जो सही से दबते नहीं हैं, और कई बार ज़्यादा यूज़ होने पर कुछ कीज़ बहुत लूज़ हो जाते हैं। लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड में ये दिक्कत नहीं आती है, यहाँ पर हर कीज़ सेम फील देता है। इसके बाद अगर इन दोनों के कॉस्ट की बात करें तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड काफ़ी अफोर्डेबल होता है, लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड काफ़ी एक्सपेंसिव होता है मेम्ब्रेन कीबोर्ड के कंपैरिजन में। तो अब बात आती है कि कौन से कीबोर्ड को यूज़ करना चाहिए, कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप रेगुलरली ज़्यादा लंबे समय के लिए टाइप करते हैं तो आपको मैकेनिकल कीबोर्ड ही लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप मेम्ब्रेन कीबोर्ड का यूज़ कर फास्ट टाइप करते हैं तो हो सकता है कुछ वर्ड्स, कुछ लेटर्स आप मिस कर जाएं। आपको लगेगा कि आपने उन लेटर्स को प्रेस किया है, लेकिन वो लेटर्स प्रेस नहीं हुए होंगे, अच्छे से नहीं दबे होंगे, जिस वजह से स्क्रीन पर वो लेटर मिस हो जाएगा। तो यहाँ पर ये दिक्कत आती है मेम्ब्रेन कीबोर्ड में, लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड में ये दिक्कत नहीं आती है। मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है जब आप मैकेनिकल कीबोर्ड के कीज़ को प्रेस करते हो। मैकेनिकल कीबोर्ड में जब आप कीज़ को प्रेस करते हो तो आपको पता चलेगा कि वो की एक्चुअल में प्रेस हुआ है, मिस नहीं हुआ है। इसके बाद अगर आप गेम्स वगैरह खेलते हो तो मैकेनिकल कीबोर्ड यहाँ पर एक बेटर एक्सपीरियंस देता है। इसके बाद अगर आप कस्टमाइज कीबोर्ड चाहते हैं तो मैकेनिकल कीबोर्ड ये ऑप्शन देता है आपको। मैकेनिकल कीबोर्ड में तरह तरह के अलग अलग स्विचेस आते हैं जिसे आप अपने हिसाब से कितना हार्ड चाहिए, कितना सॉफ्ट चाहिए, कितना क्लिकी साउंड चाहिए या साउंड नहीं चाहिए, अपने हिसाब से अपने कीबोर्ड के स्विचेस को, कीज़ को कस्टमाइज़ करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैकेनिकल कीबोर्ड टाइपिंग को, गेम्स को फास्ट और रेस्पॉन्सिव बनाता है। हाँ, ये थोड़ा कॉस्टली आता है, लेकिन एक अच्छी स्पीड मिलती है, ड्यूरेबिलिटी मिलती है इसमें, तो ये एक बेटर ऑप्शन हो जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैकेनिकल कीबोर्ड और मेम्ब्रेन कीबोर्ड क्या होता है और इनमें क्या डिफरेंस होता है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूज़फुल लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई आने वाली ऐसी ही वीडियोज़ की जानकारी सबसे पहले आपको मिले। थैंक यू।